यार मेरे गले में ना थोड़ी खांसी सी हो गई है। हाँ, तो खांसी तो गले में ही होती है, घुटनों में थोड़ी ना होती है। अच्छा मैं कह रहा था कुछ मेरे गले के लिए बना दे। हाँ क्यों नहीं, अभी बना देती हूँ। ये लो काढ़ा। अरे वाह, थैंक यू। थैंक यू से काम नहीं चलेगा। तो अब मैंने तुम्हारे गले के लिए कुछ बनाया, अब तुम मेरे गले के लिए कुछ बनवा दो।